हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूं SMS किंग यूट्यूब चैनल में, जो कि एक बाइक मॉडिफाई का चैनल है। मैंने स्प्लेंडर बाइक का मॉडिफाई किया है, कुछ हैंडल चेंज करके उसको अच्छा सा लुक प्रोवाइड किया फ्रेंड। और आप देख सकते हैं जो मैंने ये हैंडल है रॉयल इनफील्ड का, मैंने इसको इंस्टॉल करने का तरीका भी बताऊंगा किस प्रोसेस आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं बड़े ही आसानी से। ये ओनली 500 या 600 रुपये के बीच में मेंटेनेंस कॉस्ट इस पर खर्चा आता है। और मैं हल्का सा प्रोसेस में आपको बताऊंगा कि किस तरह आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और ये कैसा लुक कैसा प्रोवाइड करते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर। सबसे पहले हमें उसको खोलने के लिए जो ये 4 नट है उसको पूरी तरह से ओपन कर लेना है। 10 नंबर टी से हम इसको ओपन कर लेंगे। ये क्लच और जो हेडलाइट का लैंप लगा हुआ है इंडिकेटर, उसको इसको यहाँ से जो ये 10 नंबर की टी है इसको यहाँ से खोल लेना है फ्रेंड। और जो ये पीछे का नट है इसके नीचे लगा हुआ था फ्रेंड, इसको यहाँ से पूरी तरह से रिमूव कर लेना है। सॉरी फ्रेंड, ये हमने काफ़ी मुकस्से के बाद भी कोशिश की, पर ये स्प्लेंडर पे ये जो हैंडल है इंस्टॉल नहीं हो पाया। इसलिए हमने वो जो लॉन्ग सीधा तरह का बैंड है उसको हमने इंस्टॉल किया है।